आवाज को लड़की की आवाज में बदल सकते हो, वो भी एक क्लिक में। और खास बात, इसमें 400 से भी ज्यादा रियलिस्टिक एआई वॉइस है, कार्टून से लेके सेलिब्रिटी वॉइस तक सब कुछ है। और इसमें 1 लाख से भी ज्यादा साउंड इफेक्ट्स मिलते हैं आपके फेवरेट क्रिएटर के। बस इस एआई टूल को डाउनलोड करो और ओपन करो, माइक कनेक्ट करो और वॉइस सेलेक्ट करो और शुरू हो जाओ। हेलो गाइस, मेरा नाम है पायल और कर दूंगी मैं सबको घायल। तो देखा ना आपने कितना स्मूथ एंड नेचुरल साउंड कर रही थी ये वॉइस। और इसकी सबसे खास बात, अगर रियल टाइम में वॉइस चेंज नहीं करना है तो कोई बात नहीं, वॉइस रिकॉर्ड की हुई है तो आप लोग उसको अपलोड करके वॉइस कैरेक्टर सेलेक्ट करके उसकी भी आवाज चेंज कर सकते हो। अब गेमिंग हो या लाइव स्ट्रीमिंग, कंटेंट क्रिएशन हो या प्रैंक, आप इसका हर जगह यूज कर सकते हो। इस एआई टूल को डाउनलोड करने के लिए लिंक मैंने दे दिया है बायो में, जाओ और अभी डाउनलोड करो और अपने फ्रेंड्स के साथ प्रैंक करो।